ये मेरी दहाड़ नहीं थी। ओह नहीं, मेरी दहाड़ गायब हो गई है। शायद अगर मैं गाल फुलाऊं और जोर लगाऊं, रर म्याऊं, ये तो किसी खिलौने जैसी आवाज थी। पैर पटको, मेरी दहाड़ तो ऐसे आती है, मुझे मदद चाहिए। मैं बिल्कुल नहीं दहाड़ पा रही, ये तो फिसलन भरी है। हाँ हाँ हाँ, ये पानी तो गुदगुदी करत जोर से हंसो, यही तो राज है। अब आई ना असली दहाड़। टीका, तुम्हारा स्वागत है वापस।